Welcome to Cartoon Bonanza. एक घने जंगल में विभिन्न प्रकार के पशु पक्षी रहते थे। उनमें से एक उल्लू भी था जो अपनी अनोखी दिनचर्या के लिए मशहूर था। वह दिन में सोता और रात भर जंगल की रक्षा करता। उसे हमेशा अपने कर्तव्य पर गर्व था। एक दिन बुलबुल ने उल्लू को सोता देखकर आवाज लगाई, उल्लू भैया उठ जाइए, पूरा जंगल जाग चुका है और आप सो रहे हैं। उल्लू ने अलसाई आवाज में जवाब दिया, बुलबुल बहन, मैं रात भर जंगल की रक्षा करता हूँ। दिन में सोना जरूरी है, वरना मैं कमजोर पड़ जाऊंगा। बुलबुल को बात समझ में आ गई और वह उल्लू को आराम करने का मौका देकर वहां से उड़ गई। दूसरी ओर जंगल में एक कबूतर परिवार रहता था। मंजरी नाम की कबूतरी अपने अंडों का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रही थी। जब अंडे से एक छोटा बच्चा निकला तो वह अपनी माँ के लिए सबसे प्यारा था। उसका नाम रखा गया राजा। लेकिन राजा का रंग हल्का और शरीर कमजोर था, जिससे आसपास के पक्षी उसका मजाक उड़ाने लगे। ये कैसा कबूतर है, पतला दुबला और उड़ने के लायक भी नहीं। राजा अपनी कमजोरी के कारण अक्सर उदास रहता। उसकी बहन गुड़िया उसे हमेशा समझाती, भैया तुम जैसे भी हो सबसे खास हो, कोई तुम्हें नहीं समझे लेकिन मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। एक दिन मजाक और तानों से तंग आकर राजा जंगल के भीतर दूर चला गया। वह भूखा प्यासा था और बेहद थका हुआ। उड़ते उड़ते वह एक झाड़ी के पास बैठ गया और रोने लगा, भगवान, मुझे ऐसा क्यों बनाया? मेरी ताकत क्यों नहीं है? मुझे कोई पसंद क्यों नहीं करता? तभी मोर काका उसे देख लेते हैं। मोर काका उसे प्यार से अपने पास बुलाते हैं। बेटा, घबराओ मत, तुम जैसे भी हो बहुत खास हो। आओ पहले कुछ खा लो। राजा ने अपने साथ हुई सारी बातें मोर काका को बताईं। मोर काका ने लाल तोता वैद्य को बुलाया, जिन्होंने बताया कि राजा जन्म से ही एक बीमारी से पीड़ित है, जिसके कारण वह कमजोर है, लेकिन यह बीमारी ठीक हो सकती है। राजा ने मोरों के साथ रहना शुरू कर दिया। लाल तोता वैद्य उसका इलाज करने लगे। धीरे धीरे राजा का स्वास्थ्य सुधरने लगा। एक दिन जब राजा ने नदी में अपनी परछाई देखी तो वह चकित रह गया। उसका रंग निखर चुका था और वह मजबूत दिखने लगा। मोर काका ने गर्व से कहा, राजा, तुम अब एक सुंदर और तंदुरुस्त कबूतर बन गए हो, लेकिन अब तुम्हें अपनी ताकत को परखना होगा। 1 सप्ताह बाद जंगल में उड़ान प्रतियोगिता है, तुम्हें उसमें हिस्सा लेना चाहिए। प्रतियोगिता शुरू हुई। राजा ने तेज उड़ान भरी और सबसे आगे निकल गया, लेकिन तभी कौवा उसकी राह में बाधा बनने आ गया। राजा ने हिम्मत नहीं हारी और कौवे को पीछे छोड़ते हुए पहाड़ की ऊंची चोटी को छूकर लौटने लगा। वह सबसे तेज उड़कर विजेता बना। जो पक्षी कभी उसका मजाक उड़ाते थे, अब उसकी तारीफ कर रहे थे। राजा की माँ मंजरी और पिता गोगा कबूतर ने उसे पहचान लिया। खुशी के आंसू उनकी आंखों से बह निकले। मंजरी ने उसे गले लगाते हुए कहा, तुम हमारे सबसे प्यारे और सबसे बहादुर बेटे हो, हमें तुम पर गर्व है। राजा ने मुस्कुराते हुए कहा, माँ, यह सब आपके प्यार, मोर काका की मदद और मेरे हौसले की वजह से हुआ है। मैं अब कभी खुद को कमजोर नहीं समझूंगा। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि चाहे कितनी भी परेशानियां हों, आत्मविश्वास, सही मार्गदर्शन और मेहनत से सब कुछ बदला जा सकता है। हर कोई अपने आप में खास होता है। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आपको ऐसी ही और मजेदार और प्रेरणादायक कहानियां मिलती रहें। धन्यवाद।